आई होप गाइज आप लोग को अच्छा लगा। ये व्लॉग में मैंने कुछ बात नहीं किया, तो बस जस्ट शट अप एंड राइड काइंड ऑफ व्लॉग। सो आई होप यू लाइक्ड इट, एंड अगर अच्छा लगे यू नो व्हाट टू डू, लाइक कमेंट चैनल सब्सक्राइब टू ऑटोमेनिया गाइज। मज़ा आ गया मुझे, मज़ा आ गया। शॉर्ट एंड फास्ट क्विक राइड। थैंक यू गाइज, दिस इज प्रोशन, यू आर वाचिंग ऑटोमेनिया, साइनिंग ऑफ। चला।